होली खेलना बला किसे पसंद नहीं होता है लेकिन रंगो से स्कीन को होने वाले नुकसान के चलते होली खेलना लोग कम पसंद करते हैं होली तो सिर्फ रंगो का ही तेवहार है होली का नाम सुनते ही सुन्दर सुन्दर रंगो के इंदर धनुस का ख्याल आता है जो हमारे मन को खुश कर देता है होली का तिवहार एक तरफ तो अगर खुसी और उत्साह लेकर आता है तो दूसरी और होली खेलने के बाद रंग साफ करना एक समस्या हो जाता है आजकल मार्केट में अलग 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 तरह के आर्टिफिसियल कलर्स मिलते हैं जिनमें की हामफूल केमिकल्स होते हैं और अलग अलग तरह की स्कीन प्रोब्लम्स का कारण बन जाते हैं कई वार तो स्कीन पर जलन होती है, खुजली होती है, खुसकी होती है, रैसेस बढ़ जाते हैं क्यूंकि इसमें बहुत ही हामफूल केमिकल्स होते हैं अब होली का तिवहार तो साल भर में एक ही बार आता है तो क्यों ना इस होली के तिवहार को जम करके खुसियों के साथ अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ मनाया जाए यहाँ पर मैं कुछ टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जिसको अपना करके आप होली को आप कलरफुल रंगों के साथ वरी फ्री हो करके खेल सकते हैं बिना किसी चिंता फिकर के तो आप इन टिप्स को जरूर फॉलो कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगेगी तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का वीडियो टिप नमबर वन होली केलते समय मोटे कपड़े पहने जो आपके शरीर को जितना ज़्यादा संभव हो ढखकर रखे इस तरह अगर कोई खराब केमिकल रंग आपके बॉड़ी के उपर लगता भी है तो वह तवचा तक नहीं पहुँचेगा जिससे कि आपकी सेंसिटी वस्कीन जो है वो सुरक्चित रहेगी जो भी बॉड़ी का आपका एक्सपोज एरिया है वहाँ पर अच्छी तरह से नारियल तेल या जैतुन का तेल अपलाई कर लें जितना जादा से जादा हो आप अपलाई कर लीजिए ताकि कोई भी कलर अगर लग जाता है तो उसको साफ करना बहुत ही आसान होगा अपने बालों को भी हो सके तो अच्छी तरह से स्कार्प से कवर कर लीजिए और बालों में भी सरसो तेल या फिर नारियल का तेल जरूर अपलाई कीजिए ताकि अगर बाल में भी कलर चला जाता है तो वह आसानी से सैंपू करने के बाद निकल जाए अपने नेल्स के उपर नेल पेंट या फिर नेल पॉलिस जरूर इस्तेमाल कीजिए ताकि जो है नाखुनों पर कलर नहीं लगे क्योंकि नाखुन के उपर कलर निकलने में काफी टाइम लग जाता है आखों को रंगों से बचाने के लिए हो सके तो संग्लासेज पहनिए अगर आप कॉंटाक्ट लेंस का इस्तेमाल करते हैं तो कॉंटाक्ट लेंस बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें क्योंकि अगर गलती से भी आखों में कलर चला जाएगा तो contact lens की बज़स से इसमें irritation हो सकता है होटों की सुरक्षा के लिए उन पर lip balm का इस्तेमाल जरूर करें ताकि वो soft बने रहें और कलर लगने के बाद उस पर कोई नुकसान ना हो अगर possible हो तो सिर्फ गुलाल का ही इस्तेमाल करें यानि सूखे रंगों का ही इस्तेमाल करें गीले कलर से होली ना खेलें खूब सारा पानी पिए और अपने body और skin को hydrate रखें क्योंकि अगर skin dry होगी तो उसमें रंग ज्यादा समय तक बने रहते हैं इसके अलाबा आप liquid लेते रहें जिससे कि आपका energy का level हाई रहे तो friends ये थे कुछ होली से related tips I think कि आपको useful लगी होगी तो एक like जरूर कर दीजिएगा तो आपसे जल मिलते हैं एक और useful वीडियो के साथ वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद